कराची से निकले, अब हम पहुंचे हैं ठट्टा से कोई 2 किलोमीटर आगे पहुंचे हैं। यहाँ पे एक रेस्टोरेंट है, रेस्टोरेंट। नाश्ता नहीं किया होता, हम सुबह तकरीबन 7:30 बजे निकले, 9:30 बजे यहाँ पहुंचे। पे भी थोड़ा सा क्योंकि बहुत स्पीड में निकले थे हम। अभी हमने नाश्ता किया, नाश्ता करने के बाद हम पहुँचेंगे खींचर। इसके बाद हम आपको दिखाते हैं खींचर। मिलते हैं